देख सकते हो मेरे घर से मैं मेरे को लाइव दिखा रहा हूँ। बहुत ज़बरदस्त यहाँ पे आंधी आती हुई, यहाँ पे कपड़ा पतरा सब उड़ा के लेके जा रहा है। आप सिर्फ देखते रहिए आगे क्या होता है। मैं अपने घर से कैमरा घुमाता हूँ, आप सिर्फ देखते रहिए। अभी देखिए हमारे पड़ोस की गली क्या होता है। सब जो दिखाई दे रहा है वो उड़ा के लेके जा रहा है। गली में जो भी सामान सब उड़ा के लेके जा रहा है। बाप रे बाप।